ओ कहाँ जा रहे हो रे? एक मिनट भाई, कहाँ जा रहे हो? ऊपर। ऊपर कहाँ करोगे? वाह भाई देखो, ये बंदे हैं दोनों अंधोलिया, सद्दू अंधोलिया, आकिल अंधोलिया। ये आए भाई नोह की पहाड़ी में। ये मंदिर है, कौन सा नाम को नाम भी ना पता हमने। हाँ, और भाई हम भी एक साथ में हैं और हमें 3। ये भाई आकिल है, आकिल और भाई वो सद्दू। और अब हम आगे चल रहे हैं धीरे धीरे, 3 वाला अलग चल रहे हैं। मौसम बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल एकदम चक्का, बहुत बढ़िया। क्या करो सद्दू? बढ़िया। हाँ भाई, और तब वो जाने अपने भाई है। और देखो भाई, ये हम लोगों की पहाड़ में हैं। और कुछ जिस भाई को अच्छा लगे बताओ। ये आकिल है भाई ना, लगा मैं बता। अरे सद्दू है। और भाई यूट्यूब पे अपने तौफीक मोनी के नाम से चैनल है, वहाँ सब्सक्राइब करियो। और देख भाई पहाड़ है, बढ़िया मौसम लग रहा हो। एक भाई ने हमसे कही पता ना कहाँ को कहा कि सद्दू नु करो भाई 1 मिनट आया। मैंने कैसे मोदी को फोटो खींचने वाला खिंचवाने वाला, मैंने कहा आरो 2 मिनट रुक जा, हम इन तक आगे नु फोटो खींचना करो, हम भाई फोटो खींचना करो। अपने खिंचवा लिया भाई, बढ़िया नज़ारा लग रहा है। जो बात हकीकत नहीं सद्दू, बढ़िया फीलिंग आ रही है, बढ़िया फीलिंग आ रही है। जो बात एकदम ठंडा माहौल, एकदम क्लीन। और ये देखो सामने पानी भी टपक, अगर तुम्हें देखे भाई, देखो सामने, देखो भाई सामने, देख भाई वो पानी गिर रहा, देख।